Hello and welcome to the class of economics once again, students. Before this, this is a demand analysis. The chapter name is demand analysis. Before this, we have covered the individual demand and market demand. Then we have covered the last topic which we have covered. I think types of demand we have covered. Yes. So types of demand, we have seen five demands. Five types of demands we have. So I've fully explained that. If you have any doubt, you can make a note of that doubt, and when we have that, when we'll keep that doubt clearing session, you can ask me and we'll clear all your doubts on the Zoom app. What you say, what we have basically right now, we, due to the shortage or due to the issues, we are running this doubt clearing session. We are keeping this doubt clearing session on the Zoom app. So while discussing, we'll clear all your doubts. Okay, so now moving further, basically we have two different topics today we have to cover. That is, first starting with the variation in demand, and later on this we have changes in demand. There is only very thin line between to understand. There is only thin line to understand the variation in demand and changes in demand. But due to it is, you know, we have types in variation and we have types in changes also, it quite difficult to understand. But I won't make it difficult to understand for you. So if you'll focus, if you'll put your efforts to understand, you will definitely understand. Or if you remember the determinants which affects the demand or which varies the demand, अगर आपको याद होगा वो affects क्या थे या वो determinants क्या थे जिसकी वजह से demand पे affect होता था या effect होता था, अगर आपको वो याद है तो ये topic भी दोनों समझ जाएगा. So first I will explain you the variation in demand and then we'll see the changes in demand. So starting with the variation in demand, variation, it's again ending variation. If you start thinking about variation again, it will end at the change. You know, variation से शुरू करोगे सोचने का तो खत्म कहाँ होगा, ये change पे जाके खत्म होगा. Variation का मतलब भी होता है बदलाव, changes का मतलब भी तो बदलाव होता ही है. But यहाँ पे variation सिर्फ किसी एक reason की वजह से आया हुआ है demand में, understand? वो हमें देखना है और changes भी देखेंगे उसका क्या reason है आने का, we'll see. चलिए वेरिएशन इन डिमांड स्टार्ट करते हैं. ब्लू में लिखा है फिर से मैंने, बट मैं रिपीट करूंगा तो आपको दिख जाएगा, आपको समझ जाएगा, अंडरस्टैंड. वेरिएशन आने का सबसे पहले मीनिंग देखेंगे, देन विल सी द रीजन, और उसके बाद हमारे पास है डायग्राम. दो वेरिएशन का, वेरिएशन में जो दो टाइप्स हम डिस्कस करने वाले हैं वो है, तो वो क्या है, वो क्यों है, वो यहां है. बट उसे शुरू करने से पहले विल सी द वेरिएशन इन डिमांड स्टार्टिंग विद द मीनिंग. मैं बहुत स्लो पढ़ूंगा, यू विल डेफिनेटली अंडरस्टैंड. व्हेन द डिमांड फॉर कमोडिटी, व्हेन द डिमांड फॉर कमोडिटी, किसी वस्तु की डिमांड फॉल और राइजेस, कम हो, गिर जाए या बढ़ जाए, किसी वस्तु की डिमांड, मांग जब गिर जाए या बढ़ जाए, दोनों भी हो सकता है ना, ओनली ड्यू टू चेंज इन इट्स प्राइस. देखिए मैंने यहां पर ओनली जो शब्द है ना, इसको इन्वर्टेड कॉमा में और अंडरलाइन दोनों किया हुआ है, लाइटिंग लगाई है मैंने, आप देखिए. व्हेन द डिमांड फॉर अ कमोडिटी फॉल्स और राइजेस, ओनली, द वर्ड इज देयर ओनली एंड द सेम सिमिलरली यू हैव टू राइट ऑल्सो. Suppose if it is asked in the exam, like I have written, I've used the word, you also have to use this word only, this word, only due to change in its price. Determinants याद है आपको? कितने सारे determinants थे? 10, जिसकी वजह से demand में variation आता था, changes आते थे, demand कम ज्यादा होती थी. तो अगर वो आपको याद होगा तो उसमें सबसे पहला था price. कीमत एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से डिमांड में कभी भी बढ़ावा आ सकता है, बढ़ोतरी आ सकती है या गिरावट आ सकती है. प्राइस एक ऐसी चीज होती है, कीमत, और कंज्यूमर के सबसे बड़े कंसर्न,
कंज्यूमर का सबसे बड़ा चिंताजनक विषय होता है प्राइस. सो वेरिएशन आने का, डिमांड में वेरिएशन आने का भी यहां पर एक ही फैक्टर है और वही एक फैक्टर है. बट आपने सर बताया था बहुत सारे डिटरमिनेंट्स हैं. यस, डिटरमिनेंट्स तो बहुत सारे हैं बट वेरिएशन आने का यहां पर सिर्फ एक रीजन होगा, व्हाट चेंज इन इट्स प्राइस. व्हाइल अदर, तो बाकी के वेरिएंट्स क्या होंगे, अदर विल रिमेन कॉन्स्टेंट. समझ में आया, वी हैव टू अज्यूम, ये हमें अज्यूम करना है. यही तो सबसे बड़ा मुद्दा है कि वेरिएशन डिमांड में आने के लिए सबसे पहले आप इस चीज को अज्यूम करें कि बाकी के डिटरमिनेंट्स विल रिमेन कांस्टेंट. ओनली व्हेन द प्राइस गेट फॉल और राइज देन ओनली वेरिएशन विल बी देयर इन द डिमांड. आपको समझा ये बात. बाकी के कांस्टेंट कौन कौन से हैं, जैसे कि वी हैव अ टेस्ट. सपोज इफ द टेस्ट ऑफ अ कंज्यूमर गेट चेंज्ड, देन वी हैव अ इनकम ऑफ अ कंज्यूमर. Suppose income of a consumer get changed, habit get changed, वैसे तो होती नहीं है, size of population get changed. So यहां पर here these factors we have to assume that these factors etc. we consider them as a constant. क्या constant का मतलब क्या है, ये शांत है, इनमें कोई बदलाव नहीं आएगा. जो भी बदलाव आ रहा है वो प्राइस में आ रहा है और वो बदलाव क्या होता है, वो बदलाव है राइस और फॉल. प्राइस बढ़ेगी या प्राइस कम होगी, और जब प्राइस ही ओनली प्राइस जब बढ़ेगी और या कम होगी तो जो डिमांड में आएगा, डिमांड में जो परिवर्तन होगा उसे कहते हैं वेरिएशन. समझ गए आपको, सिर्फ प्राइस, बाकी के सारे कांस्टेंट होंगे क्या, फैक्टर्स डिटरमिनेंट्स. ठीक है, सो सर ये हमने पहले भी सीखा हुआ है, लॉ ऑफ डिमांड में सीखा हुआ है. प्राइस के वजह से लॉ ऑफ डिमांड पूरा था ना, लॉ ऑफ डिमांड में प्राइस तो था अकेला और क्या था. तो वो लॉ का स्टेटमेंट याद है आपको, जब प्राइस बढ़ती है तो डिमांड क्या होता है, डिमांड सर कम हो जाता है, और जब प्राइस कम होती है तो ऑब्वियस है कि डिमांड बढ़ जाएगा. इतना समझ में आ रहा है आपको, यही था ना लॉ. तो जब जो डिमांड बढ़ जाता है और जो डिमांड कम हो जाता है, वेरिएशन इन डिमांड में उसी को दो टाइप दे दिया है. वो दो टाइप यहां पर है. स्टेटमेंट क्या था, जब प्राइस बढ़ जाती है डिमांड कम हो जाती है, और जब प्राइस कम हो जाती है तो डिमांड बढ़ जाती है. यही कुछ सीखा था हमने. ये देखिए लाइट की वजह से दिख नहीं रहा होगा, बट ये बोला ना मैंने, देखा तो था ना आपने, वो देखा होगा ना. यहां पे लिखूं क्या, समझ गए ना उस चीज को. प्राइस बढ़ेगी डिमांड कम होगा, और प्राइस कम होगी तो डिमांड ज्यादा होगा. ये समझ में आया. अच्छा, जब प्राइस बढ़ रही है और डिमांड कम हो रही है, प्राइस बढ़ रही है और डिमांड कम हो रही है, और जब प्राइस कम होती है तो डिमांड ज्यादा होती है. तो जब प्राइस कम होती है, यहां देखिए, जब प्राइस कम होती है तब डिमांड ज्यादा होती है, और इस सिचुएशन को हम कहते हैं एक्सपांशन इन डिमांड. समझ में आया, एक्सपांशन इन डिमांड रेफर्स टू राइज इन द क्वांटिटी डिमांड. व्हेन यू कैन सी द एक्सपांशन इन द डिमांड, मांग में एक्सपांशन कब देख सकते हो, बढ़ोतरी कब देख सकते हो, राइज इन द क्वांटिटी डिमांड only when there is a fall in the price. कीमत में जब गिरावट आती है तभी जाकर डिमांड में बढ़ोतरी होती है, और इस पूरी सिचुएशन को, इस पूरी परिस्थिति को हम कहते हैं एक्सपांशन इन डिमांड. समझ गया बात आपको. ग्राफिकली रिप्रेजेंटेड हाफ ऑफ द डायग्राम इज क्रिएटेड, हाफ वी हैव टू ड्रॉ. I'll draw and you have to understand. Right now, this is the price P1. This is the price of one commodity. Commodity could be anything. You took anything. कोई भी ले लो. Price is this and quantity demand is this. Q1. When the price was P1, quantity demand was Q1. Understanding? What the statement in the expansion? Expansion कब देखने को मिलेगा आपको? When there is a fall in the price, fall होगा price में तो demand बढ़ जाएगी ना. So now price is here P1
एंड वी हैव टू फॉल इन द प्राइस, नॉट वी हैव टू, प्राइस फॉल हो गई। अगर ये प्राइस फॉल होकर कहां पे आ गई, और जहां पर बनेगी नई प्राइस जो बनेगी, हमने उसको क्या नाम दिया, P2। P का मतलब होता है प्राइस टू, सेकंड प्राइस। नाउ व्हाट इज द न्यू प्राइस, P2 क्या हो गई, ये हो गई P2। अब ये ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया है तो मैं यहां पे कीमत तो लूंगा नहीं, ग्राफिकली दिखा रहा हूं। तो अब देखिएगा P2, यहां पे P2 आ गया, P2 जब यहां पे आ गया तो जितना ये फॉल हो रहा है P1 से P2, उतना ही आप इसको Q1 से Q2 आगे बढ़ा दीजिए। समझ गए आपको, P1 से नई प्राइस क्या हो गई, P2, और जहां पे जितनी ये आप इसको स्केल से माप सकते हैं, जितनी ये गिर जाती प्राइस उतनी क्वांटिटी बढ़ गई, समझ लो। सो उसको हमने इस तरह कुछ ड्रॉ कर दिया, एंड देन यू ड्रॉ स्ट्रेट लाइन, जस्ट यू नो कनेक्ट दैट विद द Q2, यू कनेक्ट द P2 विद Q2, विल शो व्हाट दैट विल शो, इट विल शो द डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, which shows the expansion in demand. अब बोलोगे सर expansion कहाँ दिख रही है, तो देखिए ना पहले quantity demand क्या थी, Q1, अब quantity demand क्या है, Q2. So what is Q1, Q2? Q1, Q2 है आपकी quantity demand which would took on x axis. हमने इसे x axis पर लिया तो quantity दिख रहा है, तो वहां पर quantity demand है, y axis पर हमने क्या लिया है, price. Price गिर गई और इसी के साथ आपकी demand बढ़ गई। टॉपिक क्या है हमारा, एक्सपांशन इन डिमांड, कब होगा, जब प्राइस में गिरावट आएगी डिमांड में बढ़ोतरी होगी, डिमांड बढ़ गई Q1 टू Q2, कब बढ़ गई, जब प्राइस गिर गई। दिस इंटायर सिचुएशन यहां पर इसका एक्सप्लेनेशन लिखा हुआ है, क्वांटिटी डिमांड, डिमांड इज इंक्रीजिंग फ्रॉम Q1 Q2, Q1 टू Q2, ओनली व्हेन प्राइस फॉल्स फ्रॉम P1 टू P2, सिर्फ प्राइस, हाँ ये ध्यान में रखिएगा, बाकी के जितने भी वेरिएंट्स हैं, बाकी के जितने भी फैक्टर्स हैं, उन्हें क्या कंसीडर करना है, क्या अज्यूम करना है, दोज आर कांस्टेंट, शांत है, उनमें कोई भी चेंजेस नहीं आ रहा है, ये अज्यूम करना है। अब ये तो था आपका एक्सपांशन, ये पहला वेरिएशन डिमांड में आया, ये वेरिएशन डिमांड में किस वजह से आया, प्राइस के गिरने की वजह से आया, प्राइस गिरी तो डिमांड क्या हुआ, एक्सपांड हुआ। लेकिन अब दूसरा जो वेरिएशन आने वाला है प्राइस में, सॉरी डिमांड में, उसे हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन, जो दूसरा बदलाव आने वाला है डिमांड में उसे हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन। और कॉन्ट्रैक्शन कब आएगा, ये भी तब आएगा फॉल इन द क्वांटिटी डिमांड, कॉन्ट्रैक्शन डिमांड के गिरने की वजह से आता है, कॉन्ट्रैक्शन डिमांड के गिरने की वजह से आता है। लेकिन डिमांड कब गिरेगी, जैसे कि मैंने आपको लॉ में बताया था, व्हेन प्राइस राइजेस योर डिमांड विल डिक्रीज। सो इधर क्या लिखा हुआ है, कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड रेफर्स टू फॉल इन द क्वांटिटी डिमांड, बट ओनली व्हेन प्राइस राइजेस, आपका डिमांड तब फॉल होगा जब आपका प्राइस बढ़ जाएगा। अंडरस्टैंड, ग्राफिकली से भी रिप्रेजेंट किया हुआ है, लिखने के लिए आप क्या लिख सकते हैं, here we took a price on a y axis and we took a quantity demand on a x axis, ठीक है, and we the first price is P1 and when the price was P1 the quantity demand was Q1, so this is what the first new one, ये पहला सिचुएशन है मार्केट में। अब कॉन्ट्रैक्शन कैसे आएगा, कॉन्ट्रैक्शन के आने का सबसे पहला रीजन क्या है, प्राइस का बढ़ना। मान लीजिए प्राइस हम बढ़ा देते हैं, या प्राइस बढ़ गई आपकी इतनी, ये हो गई आपकी नई वाली प्राइस P2, नई प्राइस को हम किसके नाम से जानेंगे, P2 के नाम से। अब ये मैं चार उंगलियां यहां पर मैंने माप के ली थी, अब वही चार उंगलियां मैं यहां पर, अच्छा भाई एक बात बताइए, प्राइस जब ऊपर जाएगी तो क्वांटिटी डिमांड बढ़ेगा कि कम होगा, एग्जैक्टली कम होगा ना, प्राइस राइजेस डिमांड फॉल्स, अंडरस्टैंड। सो प्राइस यहां पर बढ़ गई, ऊपर गई, डिमांड उतनी ही कम हो जाएगी। स्टूडेंट्स वहां पे नहीं जाएगी, यहां पे वो एक्सपांड हो रही है, लेकिन इस तरफ वो जीरो एक्सिस, जीरो लेवल की तरफ आएगी, मतलब क्या हो रही है, कम हो रही है। अंडरस्टैंड, ये उस तरफ गई, राइट में गई, तो समझिए एक्सपांड हो रही है। और व्हेन इट कम्स टू दिस डायरेक्शन, व्हेन इट इज कमिंग टू दिस डायरेक्शन, दैट मींस इट इज कमिंग टू द जीरो डायरेक्शन। और जब जीरो डायरेक्शन पे आ रही है, मतलब क्या हो रहा है, आपकी डिमांड फॉल हो रही है।
नाउ अब इसको आप अपने स्केल की मदद से इस तरह कुछ ड्रॉ कर लीजिए। देखिए मेरे पास स्केल नहीं है, थोड़ा दिक्कत करेगा मुझे, तो ये कुछ इस तरह बनेगा। देखिए दोनों में फर्क है, कहीं नहीं और कहीं नहीं मैं बनाने वाला हूं, ये चीज यहीं पर बन रही है। आप देखिए दोनों में फर्क आ रहा है। सॉरी यार थोड़ा मेरा प्रॉब्लम है। देखिए दोनों कर्व में फर्क है यानी, और इन दोनों कर्व में ये एक्सपांशन इन डिमांड का कर्व है, ये कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड का कर्व है। इन दोनों कर्व में जो बदलाव है ये कुछ इस तरह है, वो कुछ फ्लैट है। अगर ये इस तरह है तो इनके रीजन क्या है, केवल और केवल प्राइस है रीजन, सिर्फ और सिर्फ क्या है, प्राइस। सो व्हेन कॉन्ट्रैक्शन, व्हेन यू कैन सी द कॉन्ट्रैक्शन, व्हेन देयर इज अ राइज इन द प्राइस, एंड व्हेन यू कैन सी द एक्सपेंशन इन द डिमांड, व्हेन देयर इज अ फॉल इन द प्राइस। अंडरस्टैंड? सो इस पूरे टॉपिक में वेरिएशन इन डिमांड में हमने कौन से फैक्टर के बारे में ज्यादा फोकस किया, ज्यादा बात किया, प्राइस। एग्जैक्टली हमने किसके बारे में ज्यादा बात किया, प्राइस। तो क्या डिमांड में बाकी फैक्टर्स का फर्क, बाकी फैक्टर्स का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वेरिएशन में, वेरिएशन डिमांड में वेरिएशन आने का सबसे बड़ा कारण क्या है, प्राइस। अंडरस्टैंड? तो सर बाकी के फैक्टर्स, बाकी के फैक्टर्स से जो फर्क पड़ता है डिमांड में उसे हम कहते हैं चेंजेस इन डिमांड, चेंजेस इन डिमांड, जो इसके बाद हम अभी देखेंगे। अंडरस्टैंड? इसे आप देख लीजिए जल्दी से, नोट कीजिए, इसके बाद हम शुरू करेंगे चेंजेस इन डिमांड, जो बाकी के फैक्टर्स के वजह से आता है। ठीक है, सो जस्ट नोट इट डाउन। ओके, नाउ वी आर स्टार्टिंग विद चेंजेस इन डिमांड। ठीक है, वी आर स्टार्टिंग विद द सेकेंड टॉपिक, दैट इज चेंजेस इन द डिमांड। बिफोर दिस व्हाट वी हैव डिस्कस्ड, वेरिएशन इन डिमांड, व्हाई वेरिएशन कम्स, बिकॉज ऑफ प्राइस। सो व्हेन प्राइस फॉल्स, दिस इज माय प्राइस, व्हेन दिस इज माय डिमांड, व्हेन प्राइस फॉल्स, एक्सपांशन। When price rises, contraction. सिर्फ प्राइस का वजह से। अब जो है वो चेंजेस इन डिमांड, देखते हैं कैसे आता है चेंजेस डिमांड में। When the demand for a commodity, अब देखिए उधर क्या था, राइज और फॉल था, यहां पे क्या है, इंक्रीज और डिक्रीज। मीन्स वॉट, प्राइस के राइज और फॉल होने से डिमांड में क्या आता है, वेरिएशन। लेकिन डिमांड में चेंज कब आता है, इंक्रीज या डिक्रीज कब आता है, व्हेन ड्यू टू चेंज इन अदर फैक्टर्स व्हाइल प्राइस रिमेन कांस्टेंट। सो ये मेरे को समझाइए, सिंपल है। वेरिएशन कब आता है, जब बाकी फैक्टर्स कांस्टेंट होंगे। यहीं पे लिखे हैं, मैंने कुछ ज्यादा चेंज नहीं किया, क्या आप देखेंगे ना, मैंने इसमें कुछ ज्यादा चेंज नहीं किया है। वो इधर भी देखिए, ये भी वही है, ये भी वही है, सब वैसा ही लिखा है मैंने, हाथों से थोड़ा रफ कर दिया क्योंकि मुझे पता है इसमें ज्यादा चेंजेस था नहीं। तो क्या किया, बाकी के फैक्टर्स जो मैंने कभी बताए थे कांस्टेंट होंगे प्राइस को छोड़ के, अब उनमें चेंजेस होगा और प्राइस क्या होगा, कांस्टेंट। प्राइस एकदम कांस्टेंट होगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। पहले क्या था वेरिएशन में, प्राइस कम ज्यादा होती थी, प्राइस ज्यादा हो गई तो कॉन्ट्रेक्शन आ रहा था डिमांड में, प्राइस कम हो गई तो डिमांड में एक्सपांशन आ रहा था। लेकिन अभी क्या होगा इस सिचुएशन में, चेंजेस में प्राइस कांस्टेंट रहेगी, जैसी है वैसी ही रहेगी। बाकी के फैक्टर्स में चेंजेस होंगे तो डिमांड में चेंज आएगा। जैसे कि प्राइस 50 रुपया है, बिस्लेरी की एक बॉटल 20 रुपए की है, ठीक है, बिस्लेरी की एक बॉटल 20 रुपए की है, ये बिस्लेरी की बॉटल 20 रुपए की 10 साल तक रहेगी, तो क्या बिस्लेरी कंपनी का डिमांड बढ़ेगा, नहीं, कम नहीं होगा। प्राइस तो वो 20 रुपए रखने वाला है, तो मैंने क्या कर दिया, प्राइस को कांस्टेंट कर दिया। अब बताइए उसकी डिमांड में बदलाव आएगा या नहीं आएगा, आएगा। बदलते वक्त के साथ जनसंख्या बढ़ेगी,
लोगों के टेस्ट बदलेंगे, लोगों की इनकम बढ़ेगी, घर से निकलने वाले लोग, बॉटल में पानी लेकर निकलने वाले लोग, इनकम बढ़ेगी तो बॉटल लेके जाना छोड़ देंगे। समझ में आया? सो जैसे इनकम बढ़ेगी, जैसे लोगों का टेस्ट बदलेगा, जैसे लोगों का पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, वैसे वैसे बिस्लेरी की डिमांड भी बढ़ जाएगी। तो बिस्लेरी की डिमांड जब बढ़ेगी तो उसे हम क्या कहेंगे? इंक्रीज इन डिमांड। और बिस्लेरी की डिमांड कम हो जाएगी तो उसे हम क्या कहेंगे? डिक्रीज इन डिमांड। इसी को कहते हैं चेंजेस इन डिमांड। तो अब बताओ, मैंने क्या बोला था? प्राइस कितनी थी? 20 रुपीज। वो क्या है? कॉन्स्टेंट। बिस्लेरी के बॉटल की कीमत 20 रुपये ही है और वो उतना ही आएगा 10 साल तक। तो भी आप बोलेंगे, नहीं सर, फिर भी बिस्लेरी में चेंजेस, पानी के सेलिंग में चेंजेस आया। सर, कोई बोलेगा सर ज्यादा हुआ, कोई बोलेगा सर कम हुआ। तो वो जो कम और ज्यादा हुआ उसी को इंग्लिश में कहते हैं इंक्रीज और डिक्रीज। ये कब होगा? जब बाकी के फैक्टर्स में चेंजेस आएगा, प्राइस को छोड़कर। प्राइस तो 20 रुपया ही रहेगा। पार्ले जी जिंदगी भर 4 रुपए पार्ले जी बेचता था। तुम तो बहुत छोटे हो, मैं तो जब मेरे जमाने की बात करूं तो पार्ले जी की कीमत सिर्फ 4 रुपए था। अभी पार्ले जी ने उसकी कीमत 5 रुपए कर दी है। पार्ले जी 4 रुपए मेरे ख्याल से 10 साल से था प्राइस का। प्राइस उसका 4 रुपया था, लेकिन आज भी वो दुनिया का, वर्ल्ड का सबसे ज्यादा बिकने वाला बिस्किट है। जानते हो क्यों? इसका वजह क्या है? क्योंकि जो भारत की जनसंख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। सो पहले जनसंख्या कुछ और थी, आज भारतीय जनसंख्या 130 करोड़ है। तो अभी भी वो लोग 1 नंबर पे है। क्यों? क्योंकि हम सबसे ज्यादा है। हमारे ऊपर भी कोई होगा तो क्या वो लोग पार्ले जी नहीं खाते होंगे? हमारा गुड्स एक्सपोर्ट नहीं होता होगा। दैट्स व्हाई वी बिकम, पार्ले जी बिकम फर्स्ट वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सेलिंग बिस्किट कंपनी। क्यों? अभी प्राइस तो वही समझाया मैंने आपको कि प्राइस तो उतना ही है ना। तो डिमांड कैसे बढ़ी? क्योंकि जनसंख्या हमारी दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। उसी तरह किसी का इनकम बढ़ेगा, उसी तरह किसी का टेस्ट में बदलाव आएगा। तो ये सारे, जब ये सारे फैक्टर्स बढ़ेंगे तो क्वांटिटी डिमांड विल इंक्रीज, क्वांटिटी डिमांड विल डिक्रीज। डिपेंडेंट, डिपेंड करता है, ठीक है, लेकिन प्राइस रिमेन कॉन्स्टेंट। ठीक है, यहां देख सकते हैं आप हाउ एंड वाई चेंजेस कम्स इन डिमांड। सो चेंजेस इन डिमांड टेक्स प्लेस ओनली ड्यू टू चेंज इन अदर फैक्टर्स देन प्राइस। प्राइस को छोड़कर बाकी फैक्टर्स में बदलाव आएगा तो ही डिमांड में इंक्रीज और डिक्रीज आएगा। ठीक है, तो ये देखिए प्राइस क्या होगी? रिमेन कांस्टेंट। ये अज्यूम करना है कि प्राइस अभी आपकी कांस्टेंट है। तो डायग्राम में भी देखिए ना, प्राइस मैंने इधर ही रखी है, इधर ही है प्राइस, वही है प्राइस, उतना ही रहने वाला है। सो क्या हो रहा है अभी? आ रहा है यहाँ पे ए में क्या आता है फर्स्ट? इसमें भी दो टाइप है। पहला टाइप में क्या दिखता है? इंक्रीज इन डिमांड। सबसे पहले में आता है सर इंक्रीज इन डिमांड। अब बताइए इंक्रीज कब होगा? डिमांड इंक्रीज कब होगा? प्राइस विल रिमेन कांस्टेंट। You have to keep this in mind that your price will remain constant, but still you have to show the increase in the demand. How you will show the increase in demand? When your same price, but other factors will be increases. When other factors get changed, your demand also get increases. इधर लिखा हुआ, same price पे ज़्यादा बेचा है, selling ज़्यादा हुई है आपकी, गला दुखने लगा कम में समझो। When more quantity is demanded than before at the same price, more quantity, when more quantity is demanded at the same price, price same है फिर भी ज्यादा बिका, उसे क्या कहते हैं? डिमांड में बढ़ोतरी, इंक्रीज इन डिमांड। अंडरस्टैंड? अभी कैसे होगा देखिए, पहले आपकी प्राइस ये थी, इधर देखने का प्राइस ये थी, तो क्यू दिए था, क्यू मतलब क्वांटिटी डिमांड। ठीक है, अभी इसको हमने ऐसे रफ कर दिया, when this was my earlier price and this was my quantity demand। ठीक है, अब ये क्या कहता है? डिमांड में हमें क्या दिखाना है? इंक्रीज होगा, नहीं क्या होता है डिमांड में इंक्रीज? कोई मेरे को ये सवाल मत पूछो सर कैसे, क्यों? डिमांड बढ़ेगी बॉस, क्योंकि यहां पे पॉपुलेशन बढ़ रही है, लोगों के टेस्ट बदल रहे हैं, आए दिन लोगों के टूथपेस्ट बदल जाते हैं। मियां तुम एक डिमांड की बात कर, एक नया एडवर्टाइज आया तो कल का कल आप 10 दिन के अंदर नया टूथपेस्ट वापरने लगे आप लोग, और आप इधर की डिमांड की बात करते हो, लोगों की टेस्ट की बात करते हो, कभी भी बदल सकती है। प्राइस वही है, अब आपको ये दिखाना है कि डिमांड कैसे बढ़ती है। तो प्राइस यही है, डिमांड आगे बढ़ गई, जब डिमांड आगे बढ़ जाएगी तो इसे हम ऐसे डिनोट करेंगे, इसे हम ऐसे दिखाएंगे। समझ में आया?
अब प्रश्न ये उठता है कि सर प्राइस सेम है तो डिमांड बढ़ी कैसे, प्राइस सेम है तो डिमांड बढ़ी कैसे। पूरा समझाने के बावजूद आप वही पूछेंगे कि सीताराम की कौन थी। अरे भाई प्राइस सेम है तो डिमांड कैसे बढ़ी, क्योंकि इन सारे फैक्टर्स में चेंजेस हुआ। हो सकता है पॉपुलेशन बढ़ गई, हो सकता है इनकम बढ़ गई लोगों की, हो सकता है लोगों की टेस्ट बदल गई, इसलिए हमारी डिमांड जो है जो पहले क्यू थी अब वो क्या हो गई, Q1। सो दिस इज कॉल्ड इंक्रीज इन डिमांड। अंडरस्टैंड, ये आपका इंक्रीज इन डिमांड, ये था हमारा पहले का डिमांड और ये हुआ हमारा नया वाला डिमांड एट द सेम प्राइस। अंडरस्टैंड, मूविंग टू द नेक्स्ट इज कॉल्ड डिक्रीज इन डिमांड। सेम चीज है, प्राइस कांस्टेंट है, आप तो समझ ही गया होगा, आपको कुछ बचा भी नहीं इसमें। व्हेन लेस क्वांटिटी डिमांड देन बिफोर एट द सेम प्राइस, प्राइस अभी भी सेम है बट पहले की अपेक्षा योर डिमांड गेट डिक्रीजेस, प्राइस इज द सेम। क्या हो सकता है, सेम थिंग, योर पॉपुलेशन गेट डिक्रीजेस। अभी देखो कोरोना वायरस की वजह से आपका पॉपुलेशन डिक्रीज हो जाएगा, एक नया ही आंकड़ा उभर के सामने आएगा आपके, जानते हो ये पूरी दुनिया बदल जाएगी इस वायरस के बाद, सब बदल जाएगा, सबका एक पूरा जिंदगी बदल जाएगी लोगों की। तो इसके बाद जो डिमांड बदल जाएगी ना, प्राइस तो अभी भी उतनी रहेगी लेकिन फिर भी आप देखेंगे ना कई सारी कमोडिटियों की डिमांड है ना गिर चुकी होगी, क्योंकि हर देश की हाल, ये हर देश का हाल है ना, साइज ऑफ पॉपुलेशन वो तो कम होते जा रहा है। इटली, अमेरिका, सब लोगों की पॉपुलेशन लाखों के ऊपर हो गए, अमेरिका में मर के लाखों के ऊपर मर चुके अब तक वहां पे, तो उनकी डिमांड बताइए किसी कमोडिटी को लेके। ऑब्वियस है प्राइस सेम रहेगा तो भी कम हो चुकी होगी डिमांड, बराबर है। तो कैसे दिखाएंगे हम इसको, यहां पर मान लिया ये है हमारा क्वांटिटी डिमांड, ये हमारा क्वांटिटी डिमांड इस प्राइस पर क्यू। अब सेम प्राइस पे डिक्रीज कब होगा क्वांटिटी डिमांड, जब आपकी साइज ऑफ पॉपुलेशन, इनकम ऑफ कंज्यूमर गेट डिक्रीजेस, योर क्वांटिटी डिमांड विल ऑल्सो गेट डिक्रीजेस। नाउ योर क्वांटिटी डिमांड डिक्रीजेस टू हियर, इट इज Q1। सो इसको एक नए लाइन से ड्रॉ करें, जब आप इसको नए लाइन से ड्रॉ करेंगे सो दिस विल योर, सो नाउ दिस इज योर, ये है आपका डिक्रीज इन डिमांड और ये है आपका इंक्रीज इन डिमांड, ठीक है। इन दोनों में डिस्टिंग्विश बिटवीन आपको लिखना है, वेरिएशन इन डिमांड और चेंजेस इन डिमांड में आपको लिखना है डिस्टिंग्विश, एक्सपांशन और कॉन्ट्रैक्शन इसका भी डिस्टिंग्विश होता है, इंक्रीज और डिक्रीज इन द डिमांड इसका भी डिस्टिंग्विश होता है, बट फिर भी वो सब बाद में। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि चेंजेस और वेरिएशन में क्या फर्क है। वेरिएशन में प्राइस बदलेगा तो दो चीजें होती है, यहां पे नहीं समझाऊंगा ऐसे ही समझा देता हूं, ध्यान से सुनिए। वेरिएशन कब आता है, जब एक ही फैक्टर में बदलाव आता है, एक फैक्टर कौन सा है वो प्राइस, प्राइस जब ज्यादा होगी तो कॉन्ट्रैक्शन आएगा डिमांड में और वही प्राइस जब गिर जाएगी तो एक्सपांशन आएगा डिमांड में, ये तो आपका वेरिएशन। अब आपका चेंजेस, चेंजेस में आपकी प्राइस कांस्टेंट है, चेंजेस कब आएगा डिमांड में, जब आपकी प्राइस कांस्टेंट है लेकिन बाकी के जो फैक्टर है ना, टेस्ट, हैबिट, इनकम, साइज, गवर्नमेंट पॉलिसीज, ये सब में जब चेंजेस आएगा ना, प्राइस ऐसी रहेगी तो आपकी डिमांड ज्यादा और कम होती रहेगी, इसे कहते हैं चेंजेस इन डिमांड। समझ गए आपको, ये था आपका लास्ट टॉपिक डिमांड एनालिसिस का। होप यू हैव अंडरस्टूड, एंड इफ यू स्टिल नॉट अंडरस्टूड अगेन विल कीप द सेशन, डाउट क्लियरिंग सेशन ऑन दिस ऑन योर जूम ऐप, एंड आई वुड रिक्वेस्ट एवरीवन टू ज्वाइन दैट।
and put your all questions in front of me. I'll answer in a better way. I'll explain you with the help of the PDF, and however I can do, I'll do much better to make you understand. I'll put all efforts, don't you worry. But only my request is, whatever we taught today or whatever we are teaching you, whatever we have taught till date, you have to make a note of everything, every topic in your notebook. So once this lockdown is over, again we'll meet in front of each other. When we'll meet, when we'll start the classes, we'll revise this topic again. Okay? At that time these notes will help you. So आज के लिए इतना ही काफी है और आपका टॉपिक और थर्ड चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है. आप इसे थोड़ा घर पे बैठे बैठे क्या करते हैं, पढ़ते रहिएगा. ठीक है, और कोई डाउट हो तो पूछते रहिएगा. धन्यवाद.